आते ही पापा पूछे थे कि S2 का क्या हुआ। पापा S2 का सीन ऑलमोस्ट डन है, मतलब अभी थोड़ा रेट पे डिस्कस करना है, बिकॉज नहीं पड़ रही है 48 की, और वो भी पापा इतनी की पड़ रही है प्रो। तो क्या करा जाए बताओ, नई S2 पुरानी S2? मैंने तो लिखा था नो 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 नो। और नो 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 के मीनिंग ये था कि मतलब नहीं मत लो और इसको भी मत लो। एक्चुअली सीन है गाइस कि नई S2 फिलहाल के लिए तो नहीं आ रही है, व्हाट आई थिंक। तो डिस्कशन यही चल रहा है कि यही ले लें। बाकी व्हाट डू यू से इन द कमेंट सेक्शन। तो इस गाड़ी से भी हम लोग कहर मचा देंगे इंडिया में, एंड मेरा बाइक का कलेक्शन पूरा हो जाएगा। एंड लास्ट व्लॉग में ना बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि बाबू भाई अभी के लिए ले लो, एंड जब फिर नई आएगी तब फिर हम लोग नई खरीद लेंगे फुल। एंड ये भी ऑलमोस्ट नई है गाइस, 2020 वाला वेरिएंट। तो TFT डिस्प्ले सब